बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जैसे आपको कहा था कि जैसे जैसे खिलाफत उस्मानिया तैयब उर्दगान बहाल करेंगे बहुत बड़ा रिएक्शन आएगा। सबसे बड़ा रिएक्शन तो आएगा अमेरिका, यूरोप और इसराइल की जानिब से, फिर ख़ास तौर पर अरब ममालिक की जानिब से तो बहुत बड़ा रिएक्शन आएगा, क्योंकि खिलाफत उस्मानिया तोड़कर वफादारियाँ इनकी ख़रीद कर इनको मुल्क दिए गए हैं। इन्होंने अंग्रेज़ जो कि असल में यहूदियों के बेस में थे उनके साथ मामला तय किए, फ़लाने को ये मुल्क अरब मिलेगा, फ़लाने को ये। अब सूरत हाल ये है कि जब हागिया सूफिया को ओपन किया तो सबसे बड़ी अब जो चीज़ें सामने आनी थी वो इसराइल की जानिब से आनी थी। अब अरब ममालिक की जानिब से रिएक्शन आ रहा है। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। आपको याद होगा कि लास्ट ईयर सऊदी अरब के प्रिंस फैसल बिन बंदर बिन अब्दुल अजीज ने तो कॉफ़ी तक पीने से इनकार कर दिया था कि ये तुर्की की बनी हुई कॉफ़ी यानी तुर्किश कॉफ़ी है, लिहाजा हम इसका बायकॉट करते हैं। और ये कहा था जब तक तुर्की सऊदी अरब के साथ अपनी पॉलिसीज ठीक नहीं करेगा हम किसी सूरत नहीं मानेंगे। ये असल में सूरत हाल तब ख़राब हुई जब तैयब उर्दगान के ज़ाती दोस्त जमाल खशोगी का, जब जानते आप कितना बड़ा केस हुआ और उस पर सारा इल्ज़ाम मोहम्मद बिन सलमान पर CIA की रिपोर्ट ने लगा दिया। उसके बाद जो मामला हुए तैयब उर्दगान की वजह से फिर कितना स्टैंड उन्होंने लिया और सऊदी अरब से ताल्लुकात उनके बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए। अब सूरत हाल ये पैदा हो गई है कि इस वक्त सऊदी अरब ने तुर्की की जानिब से आने वाले जितने फूड्स और तमाम चीज़ें हैं उनके ट्रक्स को रोक दिया है और इंडिविजुअली बिजनेसमैनों को कहा है कि आज के बाद आपने तुर्की से कोई चीज़ ना लेनी ना ट्रेड करनी है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि तुर्की के एक न्यूज़पेपर दुनिया ने रिपोर्ट किया है कि सऊदी गवर्नमेंट ने एक एक बिजनेसमैन को कांटेक्ट किया है और उनको कहा है कि आपने कोई चीज़ तुर्की से नहीं खरीदनी, जो मर्जी हो जाए। अगर आपने ऐसा किया तो आपके ऊपर फाइन लगेगा, पाबंदी लगेगी, जेलों में आप जाएंगे और आपके खिलाफ बहुत बुरा सलूक किया जाएगा। और यहाँ तक कहा कि जो तुर्की के गुड्स हैं जो जर्मनी के अंदर जाते हैं इवन के उनको भी नहीं आपने लेना। जिसके ऊपर मेड इन तुर्की की स्टैंप लगी है या तुर्की का है वो सऊदी अरब की दहलीज पार नहीं होना चाहिए। यानी इतना बड़े लेवल पर आप देखिए कि स्टैंड चल रहा है। और तुर्की के जो ट्रेड मिनिस्टर हैं उन्होंने सऊदी अरब के ट्रेड मिनिस्टर से भी राब्ता किया और बड़े गुस्से का इजहार किया कि आप लोगों ने क्या मजाक बनाकर रखा हुआ है कि आपने अब तिजारत को बैन कर दिया है। इसका जवाब तुर्की की जानिब से बड़ा स्ट्रॉन्ग जाएगा और वो इंटरनेशनल सतह पर सऊदी अरब के खिलाफ दायर करने जा रहे हैं केस। अब यहाँ से अंदाज़ा कर लीजिए कि सऊदी अरब ने बहुत सारे जो तुर्किश ट्रक्स हैं टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स के उनको लास्ट ईयर भी रोका था, लेकिन उससे भी ज़्यादा सूरत हाल अब ज़्यादा ख़राब आई है। जो ख़तरा उनको नज़र आता है, पहले उन्होंने इर्तुगरुल बैन किया सऊदी अरब के अंदर, अब एक बड़ी अजीबोगरीब सूरत हाल आपको समझ आएगी कि ऑटोमन एम्पायर यानी खिलाफत उस्मानिया को उन्होंने कन्वर्ट कर दिया ऑटोमन ऑक्यूपेशन। यानी जिस तरह हम कश्मीर को कहते हैं, इंडिया ने जो पकड़ा हुआ है कि ये मकबूजा कश्मीर है, ये कब्जा करके बैठे हैं, और इसराइल को हम मकबूजा फ़लस्तीन कहते हैं। इसी तरह सूरत हाल ये है कि इन्होंने अपनी किताबों से ऑटोमन एम्पायर की जगह ऑटोमन ऑक्यूपेशन यानी मकबूजा खिलाफत उस्मानिया का नाम दे दिया और टेक्स्ट बुक से चीज़ें रिमूव कर दी। और उससे भी ज़्यादा सऊदी अरब के अंदर एक स्ट्रीट थी रियाज के अंदर जो कि ऑटोमन सुल्तान सुलेमान के नाम थी। अब उन्होंने क्या काम किया, उसको रिमूव कर दिया और उसका नाम कुछ और रख दिया। यानी आप इस लेवल पर अब आप देख लें कि उनको क्या प्रॉब्लम है खिलाफत उस्मानिया से। देखिए एक चीज़ ज़हन में रखिएगा, जब खिलाफत उस्मानिया के टुकड़े हो रहे थे तो किस तरह टुकड़े हुए। जो लोकल कबीले थे, आप आज मिसाल ले लें मंजूर पश्तीन की, होता क्या है अंग्रेज़ की शुरू से एक पॉलिसी होती है कि खुद डायरेक्टली हुकूमत करने की बजाय वहाँ के जो लोकल्स होते हैं उनको उठाते हैं कि ये बगावत करें, ये उनके खिलाफ जाएं, क्योंकि हम आएंगे हमें कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा। लॉरेंस ऑफ अरेबिया की आप जाकर तारीख पढ़े, किस तरह वो अरबों का बेस बदल के इनके दरमियान आया, इन्होंने बगावत की और बाद में इनके हाथ में भी क्या चीज़ें आई, फिर मुल्क तोड़े गए। और इवन के यहाँ तक सूरत हाल थी कि कहा गया फलाने को ये मुल्क दे दो, फलाने को ये दे दो। बस वो इतना खुश थे उस दिन, सबसे ज़्यादा इसराइल खुश था, क्योंकि खिलाफत उस्मानिया टूटने के साथ बाल्फोर डिक्लेरेशन हुआ और उसके बाद फिर दुनिया के ऊपर इसराइल का वजूद जो है वो 20-25 साल बाद सारी दुनिया ने देखा क्या हुआ। अब सूरत हाल ये होने जा रही है कि इमरान खान ने, आप ये देखिए कि उनके पर्सनल ट्विटर अकाउंट से हागिया सूफिया की बहाली का ट्वीट नहीं आया, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का जो ट्विटर अकाउंट है वहां से आता है। यानी ये कहा गया कि ये प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जानिब से आया है, इंडिविजुअल इमरान खान की जानिब से है।
अब इस वक्त प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जानिब से आने का मतलब है उस ओहदे पर जो भी बैठा होगा, चाहे इमरान खान, नवाज शरीफ, गिलानी या कोई भी, ये असल में ओहदे की जानिब से है। अब इमरान खान ने पर्सनली ट्वीट नहीं किया। जाहिर सी बात है सऊदी अरब से लेकर तमाम बड़े ममालिक नाराज होते हैं कि आप हागिया सूफिया की बहाली का मतलब है कि आप खिलाफत उस्मानिया की बहाली, सऊदी अरब खिलाफ है, यूएई खिलाफ है। देखिए वो जो 100 साल माहिदा था, अब अगर ख़त्म होता तो ये तमाम ममालिक फिर उसमें शामिल होंगे, ऐसी सूरत हाल है, तो ये तो कभी भी नहीं चाहेंगे। सो लिहाजा अब कैंपेन तैयब उर्दगान के खिलाफ खड़ी हो चुकी है। इर्तुगरल हर जगह पर बैन है, इस तरह के ड्रामे बैन किए गए जिसमें तैयब उर्दगान ने खिलाफत उस्मानिया की बहाली का एजेंडा लिया। तैयब उर्दगान एक चीज़ करते हैं, वो इसका ऐलान नहीं करते ऑटोमन अम्पायर का कि मैंने बहाल करनी है। आप ये देख लें कि खतीब आते हैं और वो आकर क्या करते हैं, वो तलवार लेकर आते हैं। सिंबल है, उन्होंने बताया कि भाई हम बहाली चाहते हैं और हमारा यही मोटो है कि हमारे हाथ में फतह और अब हमारा अरूज दोबारा शुरू होने जा रहा है। हमने तकरीबन 90 साल से ज़ायद जो तकलीफ़ें बर्दाश्त की, अब उसके अजाले का वक्त है। तो लिहाजा सऊदी अरब ने अब ये काम किया। आने वाले दिनों में आपको इस लेवल पर सूरत नजर आएगी। अभी वो उनके वर्कर्स को भी यहाँ से निकालेंगे, उनका कोई भी उनको वर्कर भी नहीं चाहिए होगा गल्फ कंट्रीज़ में, और तो वो तुर्की के अंदर वापस भेजेंगे। आहिस्ता आहिस्ता यहाँ से इतनी लड़ाई शुरू हो जाएगी कि दोनों मुल्क एक दूसरे का बायकॉट कर देंगे। ये मामला इतने ज़्यादा ख़राब होने जा रहे हैं। दोस्तों, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।